अरे वाह, आज तो मैं कोल्ड ड्रिंक पीऊंगी। अरे नहीं, ये क्या है, तो ढक्कन में घुस ही नहीं रहा। अब मैं क्या करूँ? अरे हाँ, आइडिया। चलो अपनी गाड़ी में से इस खिलौने को ले लेती हूँ, इसे बोतल पे अच्छे से टेप से चिपका देती हूँ और इसे पकड़ के खींचती हूँ। अरे ये क्या, अभी भी बोतल नहीं खुला। मैं क्या करूँ? अरे हाँ, आइडिया। चलो मैं इसे दीवार से अच्छे से टेप से चिपका देती हूँ। अरे वाह, चिपका दिया। अब इसके हाथ में रस्सी को बांध देती हूँ। अरे वाह, बांध दिया। मैं जल्दी से जाकर अपनी गाड़ी को पीछे करके लेकर आती हूँ। अरे वाह, ला लिया। चलो अब मैं इस गाड़ी के पीछे भी रस्सी को बांध देती हूँ। बांध दिया। मैं इस गाड़ी में बैठ के खींचूंगी। अब तो निकल ही जाएगा बोतल का ढक्कन। चलो मैं पूरा दम लगाकर खींचती हूँ। अब ये निकल जा, निकल जा। अरे नहीं, ये क्या है, तो बोतल ही टूट गया। हाँ, मैं इस बोतल को नहीं छोड़ूंगी। चलो इसे तोड़ती हूँ। अरे डॉली रुक जाओ, अभी तुम लाओ बोतल मुझे दो। देखो मैं कुछ करता हूँ। ये देखो मेरे पास कील है। चलो इस कील को इस बोतल के ढक्कन में छेद कर देता हूँ। इसे बाहर निकाल लेता हूँ। ये देखो इस पाइप को इसके अंदर डाल देता हूँ। अरे वाह, तुमने तो बना दिया। दोस्तों लाइक सब्सक्राइब कर